व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सब? वेलकम बैक टू माय अदर व्लॉग। आज के इस वाले व्लॉग में सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा, धर्मशाला में बहुत हैवी रेन हो रही है। अभी मैं स्कूल से आया और मैंने देखो बहुत बारिश हो रही है यहाँ पे। और फिलहाल मैंने अभी चाय पानी किया और अभी दुकान चलते हैं और देखते हैं कि दुकान में पानी आया कि नहीं, क्योंकि जो दुकान के आगे जो नाली है ना वो पूरी ब्लॉक हो जाती है और दुकान में पानी आ जाता है, कपड़े भी गिल्ले हो सकते हैं। तो अभी दिखाता हूँ आपको कि पानी आया कि नहीं। ऑलराइट गाइस, तो अभी 6 बज चुके शाम के और बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। दुकान के अंदर आ चुका था पानी, वाइपर से मैं पीछे कर करके थक गया भाई। और मैंने सारा सामान ऊपर रख दिया है। अभी रातों के बाद बारिश कितनी हुई है। बादल वर्षा बिजुली सावन को पानी चिसो चिसो मौसम छ तो जवानी हे मुट्टु मेरो दुख्न थाल्यो नि जग्न मेरो सुक्न थाल्यो नि के होला भन नयाँको घडी जोड़े जोड़े टायर थार के डिस्को करे काले, चौड़े चौड़े टायर थार गे डिस्क बरे काले हे करे जब ड्रिफ्ट खोल गए शीशे कार के काले हे मोड़ी कार के भीतर नहर पटोले बरगी ही देख के जलन लागे दिल पे पड़ के छाले हे भिड़ा के पैग शीशे के खुल जा दिलागे ताले रख से असले मोटे से मसले पारा से हाई ही हरियाणा नाम चले सरेआम उठावे तबाही बोले से टहम ना कर दे रहम भोले गे तैनी घोड़े भाड़े लागे दिन पैग डीजे की बीट पे पाने चाले चौगने परिंदे यार मेरे जिगरी यार मेरे खासियां कुड़ते आए। पानी पहले पूरा ऊपर तक आ चुका था, अब थोड़ा डाउन हुआ है। और केटीएम तो अपनी मस्त धुल चुकी है, फ्री में धुल गई केटीएम भाई। और कसम से भाई इतनी खार है जा रही है, आज इतनी खार देखी मैंने सुबह से। केटीएम धुल रही है मजे से अपने आप। आजा मेरे माही तेरी याद आ गई, हल्की हल्की सी बरसात आ गई, हल्की हल्की सी बरसात आ गई।